पुणे में भारी बारिश के कारण आम जनजीवन काफी प्रभावित हो गया है। पूरे शहर में जगह जगह पानी भर गया है। कई लोग पानी में फंसे हुए हैं। लोगों को बाहर निकालने के लिए दमकल कर्मचारी के अलावा एनडीआरएफ के साथ भारतीय सेना भी रेस्क्यू करने में जुटी हुई है।